हेलो। चलो देखते हैं कि कैनन IR3300 मशीन का पैनल पीसीबी में बटन्स कैसे चेंज करेंगे। ओके, एक इस टाइप का होता है जिसमें सिर्फ दो कनेक्शंस दिए रहते हैं और एक ये रहता है जिसमें 4 रहता है और जो इसमें लगा है ये 5 का है। ओके, तो इसको निकालना थोड़ा क्रिटिकल रहता है। क्रिटिकल मतलब इसके 5 कनेक्शंस के सारे सोल्डरिंग वायर्स जो सोल्डरिंग ग्लू से लगे रहते हैं उनको प्रॉपर निकालना रहता है। उसके बाद ही आगे का प्रोसीजर हम कर सकते हैं, क्योंकि डायरेक्टली निकालेंगे इसके बाद इस पे ये गिरा देते हैं थोड़ा। ओके, इसलिए तो इस बटन को चेक करके ही लगाऊंगा। ये मल्टीमीटर है, इसको कनेक्टिविटी पे सेट किया। अब ये स्विच का सिस्टम ऐसा है कि इसे डायरेक्टली आप इसके पहले पिनअप अलग अलग डिजाइन में रहते हैं, कुछ छोटे और बड़े, तो उनको प्रॉपर अपने इस होल्स के हिसाब से सेट कर लेने का। उसके बाद इन्हें लगा देंगे। अब इसके बाद मुझे तो सबसे ज्यादा पसंद ये बटन आ रहा है, क्योंकि ये काम का भी है, जल्दी खराब नहीं होता। ये वाला कैसा रहता है, ओवर हीट के कारण खराब हो जाता है। मैं आपको निकाल के दिखा दूँ। ऐसे बटन ये वाले थोड़ा जल्दी खराब हो जाते हैं, लेकिन सिर्फ सोल्डरिंग करते समय जब आप सोल्डरिंग कर रहे हो, अगर आपने गलती से आपसे दब गया उसका स्विच तो खराब होगा, और वैसे आप यूज करोगे तो बिल्कुल भी नहीं खराब होने वाला। ये लगाने में भी थोड़ा अच्छा है, क्योंकि इसमें डबल टिपिंग सिस्टम रहता है। एक बार लग जाता है तो आपको पकड़ने की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी बात, आपका बटन प्रॉपर बैठा कि नहीं वही देखना है बस।
हाँ, ओके, एक बार सोल्डरिंग हो गया उसके बाद इसे एक बार आप चेक कर लीजिए कहीं कोई बटन थोड़ा कम ज्यादा तो नहीं।
एक लाइन से दिखते हैं ना सब। कोई भी ऊपर नीचे नहीं दिखना चाहिए। उसके बाद जो एक्स्ट्रा इस पे उड़े रहते हैं उसको साफ करने के लिए हम इस पे ये लिक्विड डाल देते हैं और ब्रश से इसको साफ कर देंगे। ये हो जाने के बाद इसे भी एक बार टेस्ट कर लीजिए कि कहीं कुछ एक्स्ट्रा पार्टिकल्स तो नहीं लगा है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कहीं भी एक्स्ट्रा लगा रहेगा तो नुकसानदायक रहता है। ओके।